अस्सलाम वालेकुम। आज हम चिकन रोल बनाएंगे। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो उसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे चिकन के पीसेस। बोनलेस चिकन लेनी है, उसको एक कंटेनर में डाल लेना है। उसके बाद इसमें आधा कप दही डालना है। आधा कप दही के बाद इसमें हम डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च 1 चाय का चमचा, लहसुन पाउडर आधा चाय का चमचा, अदरक पाउडर आधा चाय का चमचा, पेपरिका पाउडर आधा चाय का चमचा, नमक 1 चाय का चमचा और पिसा हुआ धनिया आधा चाय का चमचा। इन सारे मसालों को डाल के हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। अगर आप सारी रात रखोगे तो ये और भी मज़े का होगा। जितना आप इसको अच्छा मैरिनेट करोगे उतना ही अच्छा फ्लेवर होगा। पर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको 2 घंटे के लिए रख सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी से किया करें और मुझे कमेंट किया करें कि वीडियो कैसी लगी, या अगर इसमें कोई इम्प्रूवमेंट करनी है तो वो भी मैं करूँ। तो अब बारी आती है चिकन को फ्राई करने की। मैंने ग्रिल पैन लिया है। अगर आपके पास कोई भी पैन पड़ा हुआ है तो आप उससे काम चला सकते हो। और अब उसके बाद हम इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसको अच्छी तरह से पहले गर्म होने देंगे। अभी हम इसमें चिकन ऐड करेंगे और चिकन को तब तक पकाएंगे जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। आप चेक कर लीजिएगा, अगर अंदर से भी नरम हो जाए तो, या फिर आपको जितनी भी रखनी हो तो आप उतनी रख लीजिए। और चिकन पकने के बाद जब हम इसको पराठे में रैप करेंगे तो अगर आपको पराठा अच्छा लगता है तो आप वो यूज़ कर लीजिएगा। अगर आपको चपाती वगैरह अच्छी लगती है तो आप उसमें रैप कर लीजिएगा। मैंने चपाती में किया है। और अभी रैप करने से पहले सबसे पहले हम इसमें दही डाल लेंगे। दही बीट की भी यूज़ करनी है आपने। और दही डालने के बाद हम इसको इस तरह से फैला देंगे। दही डालने के बाद अभी हम इसमें हरी चटनी डालेंगे और इसको भी इसी तरह फैला लेना है। और अभी इसमें हम बंद गोभी डालेंगे। बंद गोभी अगर आपको पसंद नहीं है, वैसे तो ज़्यादातर पसंद होती है सबको, पर किसी किसी को नहीं पसंद होती, तो आप भले मत डालिएगा, फिर भी अच्छा लगेगा। बंद गोभी डालने के बाद अभी इसमें टमाटर के स्लाइस डालेंगे, इस तरह से लंबे लंबे काटने। उसके बाद जो हमने चिकन तैयार किया था अभी वो डालेंगे और अभी हम इसको कुछ इस तरह से रैप करेंगे। रैप इसी तरह से करना है, नहीं तो फिर वो जो दही होती है वो बाहर निकल जाएगी। और रैप करने के बाद अगर आपको ग्रिल करना हो रोल तो आप ग्रिल भी कर सकते हो। ग्रिल करने के बाद और भी ज़्यादा अच्छा बनेगा। और अभी यहाँ पर हमारी रेसिपी तैयार हो चुकी है। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी से कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।